हेलो दोस्तों, आज हमारे पास आया है ग्लैमर गाड़ी। इसमें हमने कार्बोरेटर खोला है, इसे हम लगा रहे हैं। कार्बोरेटर में पानी था। देखिए, ये रहा हमारा मेन जेट, इसे हम लगा रहे हैं। बहुत ही पानी था, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा था। गाड़ी खोल के देखा, बहुत ही पानी था इसमें। गाड़ी बारिश में 5-6 दिन खड़ा था, इसलिए इसमें पानी चला गया कार्बोरेटर में। ये रहा हमारा स्लो जेट, लगा रहे हैं हम। देखिए, ये रहा हमारा फ्लोट। देखिए, और ये रहा फ्लोट पिन, इसे हम लगा रहे। देखिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर देना। चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। देखिए, इसे लगा लेना है। उस देखिए, उसके ऊपर का ढक्कन इसको भी लगा लेना है कार्बोरेटर का। ये इसमें साइड में 2 स्क्रू रहता है, इसको अच्छी तरह से टाइट कर लेना है, सही से बिठा के। ये टाइट नहीं होगा तो साइड से पेट्रोल लीकेज की प्रॉब्लम होगा। देखिए, हमें अभी लगान टाइट करना हो गया। अभी हम गाड़ी में फिट करेंगे कार्बोरेटर को। वीडियो में बने रहे, वीडियो पूरा देना, पूरा देखना, वीडियो स्किप मत करना। भी इसमें फिट करना है। देखिए, इसमें वायरिंग जो है, वायरिंग आगे की तरफ रखना है। देखिए, और इसमें 10 नंबर का 2 बोल्ट रहता है, इसको लगा लेना है। हाथ से बिठाना है सही से, कि अच्छे से लग जाए। और किधर भी लीकेज की प्रॉब्लम ना हो। सही से हाथ से बिठा के टाइट करके उसके बाद पानी से टाइट करना है। पूरा बैठ गया है। अभी इसे हम पानी से टाइट करेंगे 10 नंबर बोल्ट को। ये रहा हमारा पाना, इसे हम टाइट करेंगे अभी। टाइट करना हो गया। अब ये जो कार्बोरेटर तक जो पेट्रोल जाता है, ये पाइप को लगा लेना है। देखिए, लगा लिया। और ये हमारा एसी केबल है, एक्सीलेटर केबल, ये पूरा जाम है। देखिए, ये पूरा जाम है, ये ख़राब हो गया। इसे हम अभी नया लगाएंगे। देखिए, ये पुराना केबल को हम हटा रहे हैं। देखिए, ये हमारा पुराना केबल। ये हमारा नया केबल। इसमें अभी हम पिस्टन को फिट करेंगे। देखिए, ये रहा हमारी स्प्रिंग आगे जाएगा। उसके बाद ये रहा हमारा पिस्टन, और जो सुराख रहता है होल्स, उस वहाँ से लेके इसको खींच कर लगा लेना है। लग गया, बहुत ही सिंपल है इसको लगाना। अब हम केबल को लगा रहे हैं। देखिए, ये नीचे से, देखिए हो गया हमारा केबल। अब इसे हम पिस्टन को फिट करेंगे कार्बोरेटर में। देखिए, बहुत ही सिंपल है। देखिए, पिस्टन चला गया। अब इसको बिठाना है, ये सही से बैठ जाए। देखिए, ये हमारा बैठ गया। इसको अब हम पूरा टाइट करेंगे, फुल टाइट।
इसको हाथ से ही टाइट करना, पाने की ज़रूरत नहीं है, इसको टाइट करना हाथ से ही काफ़ी है, बहुत ही अंदर तक थ्रेड रहता है। देखिए अभी हमारा एक्सीलरेटर केबल काम हो रहा है। अभी इसमें हम फिटिंग करेंगे। इसमें हम लगा रहे हैं। फिर इसको टाइट हो गया। अभी हैंडल ग्रिप में फंसाना है इसको, केबल को। देखिए हैंडल ग्रिप में फंस गया है, इसको लगा लेना है, लग गया। अभी ऊपर का ढक्कन को लगा लेना है कैप को। 2 स्क्रू रहते हैं इसमें, इसको टाइट कर देना है फुल स्क्रू ड्राइवर की मदद से। देखिए हमारा टाइट हो गया। फुल टाइट करने के हिले ना। और उसमें एक लॉक रहता है, लॉक हैंडल में फंसना चाहिए, नहीं फंसेगा तो ये नहीं लगेगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना।